is such a moment. I, for whom we are organizing this program, I hope I is listening to me. She's really true inspiration for all of us. Then I remember her face, always smiling, and I, we will always smile. That is my true Shraddhanjali to her. As she used to smile, we will also smile. And I hope the eye is listening to me, that we are also join her with her mission. Before I narrate what I have experienced in my life, I would like to say something about, because Sivan, that I should mention about myself. I'm Santosh Yadav. I hail from Haryana, a small village. I have climbed Mount Everest. For people, not for me. I have to just go into the Himalayas to see how it looks. And it is greatness of my instructors and people that they recognize some talent in me, and they really force me, and a lot of encouragement they gave me that you can climb Mount Everest. There also, I did not climb fully. I just left 1.5 feet. Because the moment I reached on top, my walkie-talkie started some masses. When I contacted them, they asked me, where are you? So I said, I regained my senses, in fact. I was just at the zero level. My emotions, there was no emotions, no happiness, no joyness, you know. I immediately regained my senses and I said, yes, I'm very close to Everest, just few feet left. Then they started screaming, wow, this and that. Everybody started congratulating and making me heroine. And I stopped my walkie-talkie because it was disturbing me. And then immediately what came in my mind, first thought, Santosh, what are you going to do? It is a part of nature, the Himalayas and the Everest. And you believe that nature is a god. How can you climb on Almighty? And I immediately just put my knee down and automatically my head touched the top of Everest. And I chanted Gayatri Mantra, Om Bhurbhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasthi Me Devayam Pucha. That was a hair-raising feeling. And same feeling I'm having when I saw the movie of I, Ek Rongte Khade Karne Wali. Mujhe in sab cheezon se jo anubhav hua hai, wo aapse share karna chahungi. मैं जो 16 वर्ष की थी, मैं अपनी दादी को, मेरी दादी बहुत बीमार हो गई थी, और मुझे ये कहना शुरू कर दिया था कि शायद अब ये बचेगी नहीं, आप आके इनका दर्शन कर लीजिए। मैं आई, और उनको जितनी भी मेडिसिन थी, उनको हटाया, लेकिन उनको क्या चाहिए था? मैंने हक किया, प्यार किया, और उनको ये एहसास दिलाया कि आपकी पोती आ गई है, क्योंकि मैं उनकी मांगी थी, उन्होंने मुझे बड़े पैदा भी नहीं हुई तो उन्होंने मुझे मांगा था। मुझे जो समझ में आया कि हमें, मेरे ख्याल से, कहीं ना कहीं एक लाइफस्टाइल जो है, दैट शुड बी द मोर, वी शुड बी मोर अवेयरनेस ऑफ आवर लाइफस्टाइल। आर वी रियली ब्रीदिंग प्रॉपरली?
Are we paying attention to our breathing system? Very simple. That is a holistic approach of your life. Every day, if you breathe properly and you pay attention on that, I think all the problems have a solution. जब आपने अपनी सांस पे ही ध्यान दे लिया तो बीमारी आएगी नहीं. क्यों? क्योंकि आपको अवेयर कर रही है एक छोटी सी छोटी चीज के लिए भी. आप क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, किस बर्तन में खा रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, कब खा रहे हैं, दैट हैज टू बी नोटिस by each of us. If we are having meal after 9 o'clock, we are calling a many diseases. If we are not getting up, I'm sorry, I don't know the Bombay lifestyle, but if we are getting up late, I'm not a doctor, but what I have experienced in my life since from my childhood, I have get up at 4 o'clock, even before that sometimes, and that makes me healthy mentally and physically. If you are healthy from mentally, of course physical health is automatically there. We tell people that get up early morning, but we don't tell the reason why we should get. Okay, it's Brahma Muhurat. People tell us that it's a Brahma Muhurat. But why it is a Brahma Muhurat? Hamari sabse jyada lungs active hote us waqt. From 3 to 5, our lungs are more active. So automatically, we are going to inhale a good oxygen. Din bhar ka kota pura ho jata hai. From 5 to 7, हमारी जो बड़ी आंत है बहुत एक्टिव होती है. और जब बड़ी आंत एक्टिव होती है उसका काम होता है हमारा जो भी खाया पिया उसको वेस्ट को बाहर निकालना. आर वी रियली डूइंग दैट? आफ्टर 7 o'clock in the morning, आफ्टर 7 o'clock यू विल नॉट क्लियर फुल्ली योर स्टमक, क्योंकि एक लिक्विड है जो निकलने लगता है, जो उसको ड्राई करता है, जो हमने कुछ भी खाया है. 9 o'clock की रात को खाने के बाद तो वो कभी डाइजेस्ट नहीं होता. मुझे चिट दिख गया है. तो ये इस तरीके से सब लोगों को एक ही मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि अपना जो लाइफस्टाइल है, जस्ट वन हैज टू पे अटेंशन. To love yourself, to take care of yourself, हम दूसरे का ख्याल कर सकते हैं. यदि हम अपना ही ख्याल नहीं कर रहे हैं तो हम कैसे दूसरे का ख्याल करें? हमें अपने आप को स्वस्थ करना है और उसके लिए it is very important to lead a good lifestyle. The good lifestyle is, as I have mentioned all these things, nutritious food. Thank you, ma'am. May I interrupt you? Yes, sure, sure. Thank you. Thanks. Yes, yeah, sure, sure. Actually, मुझे आपसे एक request करनी थी कि यहाँ पे डॉक्टर आ गए हैं, उनको 12 बजे वापस जाना. अच्छा अच्छा, sure, sure. तो आपका अगर मैं इनके बाद वापस लेक्चर कंटिन्यू करूँ तो चलेगा? हाँ, नहीं नहीं, कोई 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 दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं. मैं इन्हीं शब्दों के साथ. ठीक है. ओके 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 ओके. थैंक यू मैम. मैं न्यूट्रिशंस की बात पे आ रही हूँ अभी. न्यूट्रिशंस, हमें क्या खाना चाहिए, कब खाना चाहिए, ये पूरा द कल्चर ऑफ एनी कंट्री इज ब्यूटीफुल इन फैक्ट, एंड इट इज बेस्ड ऑन देयर ज्योग्राफिकल, एंड इट कम्स फ्रॉम द कल्चर इज कम फ्रॉम नेचर. और मेरे ख्याल से अगर हम नेचर के साथ में अपनी लाइफ को चला करके चलेंगे तो हम कभी बीमार हो ही नहीं सकते हैं.
थोड़ा सा मैं ले जाना चाहूंगी हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर है, हमें एकादशी के दिन चावल क्यों नहीं खाने चाहिए? बरसात जब होती है तो हमें क्यों फास्ट रखना चाहिए? बहुत सिंपल रीजन है, हमारा डाइजेशन सिस्टम बहुत लो हो जाता है, इसलिए हमें कम खाना चाहिए राइस एकादशी के दिन। उस दिन प्लेनेटरी पोजीशंस ऐसी होती है कि हमारा डाइजेशन सिस्टम जो है वो बहुत ही लो हो जाता है। तो ये एक बहुत सारे ऐसे कारण हैं कि हमारी जो सांस्कृतिक कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें हमें न्यूट्रिशंस का कि कितना न्यूट्रिशंस कब लेना चाहिए, टमाटो और पालक कभी कभी साथ नहीं खाना चाहिए। तो अगर हम खान पान में ध्यान देंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा जो माइंड है वो भी बैलेंस होगा। हमें कितना गैप देना चाहिए, हम हर थोड़ी देर के बाद कुछ कुछ खाते रहते हैं, कितना इंटरवल होना चाहिए। नौ बजे से लेकर के 11 बजे तक, फिर 1:30 बजे तक, तो वो उस वक्त जो है ना हमें भूख लगेगी लगेगी और उस वक्त हमें खाना चाहिए। अब हम एकदम सवेरे उठते हैं, कई बार किसी ने कहा है कि हमें ब्रेकफास्ट जो है एक राजा के जैसे लेना चाहिए, है ना, उसमें भी थोड़ी सी हमने जो अनुभव किया है क्योंकि हम एक रात भर ब्रेकफास्ट उसका नाम है कि फास्टिंग, हम लोग रात भर कुछ नहीं खाते और इमिडिएटली हम इतना ज़्यादा खा ले कि एक बड़े के जैसे, तो वो थोड़ा सा हमें फिर एक अनकम्फर्टेबल फील देगा। लेकिन हमें क्या खाना चाहिए वो ज़रूरी है, हमें ऐसी चीज़ खानी चाहिए ताकि वह गोल्डन, क्योंकि कहा है ना जो सुबह का खाया वो गोल्डन होता है, वो ज़्यादा, तो हमें वह खाना चाहिए। हमें जंक फूड से ही अपनी हमारी आदत शुरू नहीं करनी चाहिए। तो ये है, तो आपने सही कहा कि हमें जब भूख लगती है वो सारा सिस्टम एक बार अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको तो भूख क्या है कि यदि आपने अपनी बायोलॉजिकल वॉच को वो नहीं किया तो आपके रात के 12 बजे भी भूख लगने लगेगी, तो आपको रात के 12 बजे खाना नहीं खाना चाहिए क्योंकि वह डाइजेस्ट नहीं होगा, वो हमारे पेट में पड़ा ही रह जाएगा। पर क्या ऐसा हो सकता है कि जैसे अभी बम्बई में आप बता रही थी, तो बम्बई में लोग जो है वो तो 7:30 बजे ही बाहर निकल जाते हैं ऑफिस जाने के लिए, जो बहुत दूर जा रहे हैं 7:30 बजे अगर जा रहे हैं तो वो 6:30-7 बजे खा के ही निकलेंगे, कुछ खाना चाहिए, दैट इज द टाइम ब्रेकफास्ट। जैसे 9 से 11 बजे अपना सिस्टम शुरू हो जाए, हाँ डाइजेस्टिंग का। लेकिन आप नहीं, मैंने तो शाम की, शाम रात के बोला है, रात के 9 बजे के बाद नहीं खाना चाहिए। अच्छा, रात को, रात के 9 बजे के बाद। आप, मैं बार बार कह रही हूँ प्लीज, सुबह हमारा डाइजेशन सिस्टम एक्टिव होता है लेकिन रात को एकदम आफ्टर सनसेट तो हमें खाना ही नहीं चाहिए। अच्छा, हमें सनसेट के बाद, हमें बहुत जो नहीं, देखिए हम नहीं खाते हैं सनसेट के बाद, मैं तो बिल्कुल हेल्दी हूँ। नहीं, सनसेट के बाद तो हम खाते हैं क्योंकि हम पहुंचते हैं सनसेट के बाद। नहीं, आप उससे पहले कहीं पे भी, जहाँ पे भी है आप, इसीलिए मैं, हमें कुछ ना कुछ हमारे वर्क और हमारी एनवायरनमेंट के हिसाब से एडजस्ट भी कर लेना चाहिए। आप जहाँ पे भी हैं, क्या हम वहाँ पे कुछ ले सकते हैं? लेते तो है ना लोग, कुछ ना कुछ लेते ही हैं, तो उस वक्त ले लेना चाहिए। तो इसका मतलब हमारा जो रूटीन है उस रूटीन को अगर हम मेंटेन करें, एग्जैक्टली, तो अपना ऑटोमेटिकली सिस्टम, ये एक्चुअली क्या है मैं बताती हूँ, हमें कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा हर एक को, कि कुछ लोगों के लिए, देखिए कुछ लोगों के लिए ड्यूटी जो है लगातार रात की ड्यूटी नहीं होती है। क्यों चेंज किया जाता है, क्यों नहीं लगातार उनको रात की ड्यूटी दी जाती है? क्योंकि हमारी जो है रीढ़ की हड्डी जो इतनी इंपॉर्टेंट है, रात की 9 से 11 उसका बहुत बड़ा वर्क होता है, काम होता है। वो क्या काम करती है? वो हमारी जो टिश्यूज है, हमारी जो सेल्स हैं, वो डेवलप कर रही होती है, क्योंकि हमें उस वक्त पूरे दिन भर की जो आराम करना होता है और हमारा जो है ना उस वक्त ऊर्जा केंद्र में होती है। उस वक्त हमें सोना भी कैसे चाहिए, इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, किस करवट में सोना चाहिए, ये सारी चीजें छोटी छोटी चीजें हैं अगर हम इनका ध्यान दें। देखिए कुछ चीजें लार्ज स्केल पे आज हम कह रहे हैं, एक पॉइंट में उठाना चाहूंगी यहाँ पे, जो सबसे बढ़िया स्वास्थ्य का ख्याल रखने वाली कौन है? डॉक्टर से पहले एक माँ है,
माँ डॉक्टर है, पूर्ण रूप से वह केवल माँ नहीं है। मैंने लिखा है माँ चाहे अनपढ़ है चाहे पढ़ी लिखी, फिर भी वह ज्ञान की मूर्ति है। क्यों है वह ज्ञान की मूर्ति? उसने 9 महीने उस बच्चे को महसूस किया है, उसके बाद जब वह बाहर आता है उसको वैसे ही महसूस करती है, उसकी आहट। यदि वह बच्चा उसके पास नहीं है, चाहे वह 20 कदम दूर है, आवाज़ भी नहीं है, तो उसको महसूस हो जाएगा शायद बच्चे ने पोटी तो नहीं कर दी है, करवट तो नहीं ली है, महसूस हो जाएगा। ये इसका मैंने खुद अनुभव किया इस चीज़ को। जब माँ ही गायब है, एक 2 दिन के बच्चे को छोड़ के चली जाती है, आप ये बताइए जो पहला डॉक्टर ही या पहला टीचर ही गायब है तो उस बच्चे के स्वास्थ्य की गारंटी कौन लेगा? डॉक्टर तो बेचारे मेहनत करते हैं ना, उनके पास तो तब आते हैं हम लोग जब पूरा तरह से केस बिगड़ चुका होता है। मेरे ख्याल से डॉक्टर साहब मेरे इस बात से सहमत होंगे। इस बात से आज टचवुड मेरे दोनों बच्चे, जब बच्चा पेट में होता है हमें क्या खाना चाहिए उस वक्त हम नखरे कर रहे होते हैं, हम इतने नखरे कर रहे होते हैं, लेकिन उस वक्त हमारी एक हमारे अंदर जोश होना चाहिए। हम ये जोश होना चाहिए कि हम इस दुनिया को एक इंसान, एक अच्छा नागरिक दे रहे हैं। अगर ये भावना आएगी तो ऑटोमेटिकली हमारा खान पान, हमें ख्याल रखना है, हमारे स्वस्थ बच्चा पैदा करना है, तो हमारे जो नखरे हैं वो भी साइड में हट जाते हैं। हम कई बार इमोशनल से नखरे करते हैं। हमारे परिवार का काम है कि हमारा इमोशंस के समय उस वक्त हमारा इमोशनली ख्याल रखे, न्यूट्रिशंस वाइज भी, और वह खुद माँ को उस वक्त अपनी दिनचर्या का ख्याल रखना चाहिए, उसको क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, और उसके बाद जब बच्चा पैदा होता है तभी भी ध्यान देना है। लेकिन जिस वक्त बच्चा पेट में है उस वक्त अगर आपने ध्यान लिया तो हम बहुत सारी बीमारियों से तो उसी वक्त मुक्त हो जाएंगे। सही बात है जी। थैंक यू सो मच। वैसे संतोष जी एक बात मैं बता दूं, मैं बड़ी भावुक हो गई हूँ और मुझे ये कहते हुए बड़ी शर्म भी आ रही है कि आपने जो सिस्टम बताया उस प्रकार से मैंने अपने बच्चों को नहीं बड़ा किया। मैं घर बहुत लेट पहुंचती थी और हमेशा उनका रात का खाना 9 बजे के बाद हुआ है। आज मुझे बहुत बुरा लग रहा है। मैं एक बात कहना चाहूँगी, इनफैक्ट मैं पुलिस अधिकारी थी एंड आई हैव बीन ऑफर्ड अ बिग पोस्ट एंड कई चीज़ें ऑफर हुआ। कुछ तो चीज़ें मैं बच्चे नहीं हुए थे उससे पहले ही मैं नकारा करती रही, क्योंकि वह स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से और कई चीज़ों से ठीक नहीं। बहुत बातें हैं लेकिन क्योंकि समय बहुत कम है, काफ़ी लोगों को बोलना है। हमारा इवन अपने बच्चों को मैंने एक दिन भी नहीं छोड़ा। आज मैं ज़रूर उनको छोड़ के आई हूँ और अभी थोड़े बड़े हो गए हैं। मेरा बेटा 12 साल का हो गया है, बेटी 10 साल की हो गई है, लेकिन मुझे आज मुझे पता नहीं था कि उनकी छुट्टी है। जब छुट्टी पता चला तो मुझे लगा कि लेकिन मैं उनका खाना बना करके तब आई हूँ। सवेरे उठी अर्ली मॉर्निंग और उनका ब्रेकफास्ट लंच डिनर, जबकि हम लोग डिनर के बाद अगले दिन हम बासी खाना नहीं खाते। ये भी ध्यान देने वाली बात है, हमें बासी खाना नहीं खाना चाहिए। हमें किस पात्र में खाना बनता है ये बहुत इम्पोर्टेंट है। हम जिस पात्र में भी खाना पका लेते हैं, जिस पात्र में खा लेते हैं, ये सारी चीज़ें डॉक्टर के जाने से पहले हम डॉक्टर की समस्याओं को कम कर सकते हैं, छोटी छोटी चीज़ पे। आज स्पोर्ट्स में जिस मुझे लोग कहते हैं स्पोर्ट्स, मैं वैसे हिमालय की ओर मेरी राह एज ए स्पोर्ट्स पर्सन नहीं हुई, मैं तो हिमालय को देखने गई थी। और आज स्पोर्ट्स में यह हालत है, सबसे अगर बीमार सेक्शन है तो मैं कहना चाहूँगी स्पोर्ट्स है। यदि आपको अवार्ड नहीं मिला, यदि आपको मेडल नहीं मिला, रोने की क्या आवश्यकता है या झगड़ा करने की क्या आवश्यकता है? हम खेल रहे हैं, शारीरिक और मानसिक विकास के लिए और मनोरंजन के लिए खेलना चाहिए। आज खेलने वाला भी दबाव में है, खेल जो देख रहा है वो भी दबाव में है। सही बात। क्या हमारे सही से एंजाइम्स बन रहे हैं? क्या हमारे सही से हार्मोन सीक्रेट हो रहे हैं? लड़कियों को पहलवान बना रहे हैं, उनको पहलवान की ट्रेनिंग। आई एम सो सॉरी, मैं लिख रही हूँ इस बात को हायर अथॉरिटीज को, छोटी छोटी लड़कियों को, मैडम ये 1000 सीटअप कर लेते हैं, ये 2000 सीटअप कर लेते हैं, दाढ़ी मूछा रहा है उनको। हम प्रकृति के साथ क्यों खिलवाड़ कर रहे हैं?
I'm so sorry to say that. We have to work a lot, in fact. हमें बहुत सारी जगह पे काम करना है. धन्यवाद. Thank you. शायद बीच-बीच में हम आपको ऐसी तकलीफ देते रहेंगे. नहीं नहीं, तकलीफ की बात नहीं है. It is मेरा कर्तव्य है, परम कर्तव्य है, और I'm very much available anytime. Thank you so much. Thanks a lot. ये कि यदि आपने वो चीज हासिल नहीं की, सबसे पहले आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, फ्रस्ट्रेशन आएगा, डिप्रेशन के शिकार हो जाएंगे. और डिप्रेशन सबसे बड़ी बीमारी, सभी ऑर्गन्स को, सभी चीज़ों को, आंखें, जो भी है, माने आपका सांस लेना भी दुभर हो जाएगा. सांस आपको सबसे ज़्यादा अस्थमा की ही प्रॉब्लम हो जाएगी. ठीक है, तो ये एक चीज़ हमें बच्चों को, एक यंग सी लड़की थी, वो मुझसे पूछ रही थी कि मेरे छोटे बच्चे, तुम्हें उनके लिए मैं क्या, कैसे उनको पालूं, कैसे बड़ा करूं. ये एक हमारी सबसे बड़ी समस्या हमारे भारतीय संस्कृति की आके खड़ी हो गई कि आज हम ज्वाइंट फैमिली में नए रह करके, और हम लोग कैसे रह रहे हैं, न्यूक्लियर फैमिली में. उस बेचारी बच्ची को ज्ञान ही नहीं है, जानने चाहती है. आज की बच्ची, आज की युवा, वो जानना चाहता है कि वो क्या करे. एक तो लोगों के पास समय नहीं है बताने के लिए, एक लोगों के पास सुनने के लिए भी समय नहीं है. तो इसके पीछे क्या हो गया है, जब सुनने के लिए समय नहीं है और बताने के लिए भी समय नहीं है, हम शॉर्टकट रास्ता अपनाते हैं. और शॉर्टकट में क्या है, हम रीजनिंग भूल जाते हैं बताना. हम उसके पीछे छुपे हुए जो असली मुद्दे हैं उनको मिस कर देते हैं, जिसकी वजह से उनके जो मानसिक स्तर है उस कंप्यूटर में घुस तो जाता है लेकिन वह रहता नहीं है, क्योंकि आपने रीजनिंग नहीं बताई. रीजनिंग के साथ जब बताते हैं वो ठहराव होता है. वो देखिए, एक सिंपल साइंटिफिक है. देखिए, अगर आप किसी को कोई चीज़ बता रहे हैं तो यदि वह अपने आप को उस अवस्था में ले जाए कि हाँ, ये जो बता रहा है उसको मैं सुनूं, तो उसको समय तो चाहिए ना रजिस्टर होने के लिए कोई भी चीज़. आप फटाफट कंप्यूटर में कोई भी चीज़ करते हैं, या हमने आजकल जो स्लो मोड की चीज़ है या फास्ट मोड की चीज, उसमें हमें उसको रीस्टार्ट करने के लिए या उसके अंदर फीड करने के लिए उसको भी समय चाहिए होता है, नहीं तो रजिस्टर नहीं करेगा वो. सिमिलरली हमारा माइंड है, यदि हम उसको प्रॉपर टाइम नहीं देंगे टू लिसन, टू टेल, टू स्पीक, टू लिसन, वो रजिस्टर नहीं करता और वो फेड हो जाता है. मेमोरी वैसे ही कहते ना, और वैसे ही हमारी बहुत सारी चीजों की वजह से, कॉम्प्लिकेशन की वजह से मेमोरीज फेड हो रही हैं. इसलिए मैंने उन बच्चियों को कहा कि हम, जैसे मैं ब्रीदिंग की बात कह रही थी, एक बहुत सिंपल सा मेथड जो मैंने अपने अनुभव किया, मैं हिमालयस में जब मैं थी, हमें जब क्लाइंब करना पड़ता है तो एक अपने आप को बहुत बॉडी के बारे में पता चल जाता है, मैं कितना सांस ले रही हूँ, कैसे ले रही हूँ, और मुझे इस तरीके से सांस लूँ तो ज़्यादा कंफर्टेबल होगा, या इतने मैं लंबा सांस लूँगी या इतना लूँगी. तो ये ना हमें अपनी कंफर्ट के हिसाब से, या मुझे मेरा पेस बना रहे, तो वो मैं ध्यान देती थी, हम थोड़ा ध्यान देते थे. उसकी वजह से क्या है कि आपका कॉन्सेंट्रेशन, हमें इसके पे मैं बता देती हूँ कि मुझे क्या मिला. जब आप सांस लेते हैं और सांस छोड़ रहे हैं, उस पर प्रॉपर ध्यान जब देते हैं, सांस नहीं ले रहे और पूरा सांस नहीं छोड़ रहे, ऐसा होता है कि नहीं? और दिन भर में हम सांस नहीं छोड़ रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी बहुत सारी बीमारियां बढ़ जाती है, और हमारी मेमोरी भी जो है वो कमजोर पड़ती है. अब मेमोरी का क्या है, इससे ताल्लुकात है. देखिए, सिंपल सी बात है, जब हम सांस ही पूरा नहीं ले रहे हैं और सांस ही पूरा नहीं छोड़ रहे हैं, तो हमारा ऑक्सीजन लेवल जो है, सैचुरेशन जो है, वो हमारा कमजोर होता चला जाता है. यानी कि हमारी बॉडी में जो है नमी कम हो जाती है, हमारे जो ब्लड है, हाँ, वो जो ऑक्सीजन जहाँ जहाँ पहुँचाना होता है वो नहीं पहुँचाता. कई जगह ऐसी हैं, जैसे हाथ हमारे यहाँ है, यहाँ पे टाइम लगता है उसको पहुँचने में, है ना. उसी तरीके से हमारी जो जो हर जगह का समय होता है ना, जैसे बम्बई, तो हम जल्दी, बम्बई के कुछ हिस्से ऐसे हैं जो कि अगर हमें यहाँ कहे कि मैं यहीं जानती हूँ, लेकिन फिर भी कोई एक डिस्टेंस से दूसरे डिस्टेंस का फासला है ना,
उसी तरीके से हमारे बॉडी के भी एक ये शहर है, इसके भी एक पैर का टो है, उसका एक डिस्टेंस है, हार्ट है, जहां से जहां ब्लड अपना काम जहां जहां पहुंचता है उसका एक ट्रेवल का समय है। तो उसी तरीके से हमें ये सोचना है कि हम सांस जब लें वह छोड़े और जब लेते हैं तो उस पर ध्यान देंगे, उससे क्या होगा हमारे अंदर जो नमी जहां पे पहुंचनी चाहिए, ऑक्सीजन सैचुरेशन जो मेंटेन रखती है और ब्लड सर्कुलेशन उसको अपनी सही समय पे सही रफ्तार से पहुंचाने का जिम्मेवारी होता है। और उस जिम्मेवारी को अगर सही से निभाएगा तो क्या फायदे होंगे, नंबर वन जिसकी वजह से हम जिंदा हैं, अगर उसी पे आपने ध्यान दे दिया तो हम लंबी उम्र जिएंगे और सही स्वास्थ्य जिएंगे, क्योंकि हमने सांस पे ध्यान दिया है। अब सांस पे जब ध्यान दे रहे हैं, ब्रीथ कर रहे हैं, जब आप ध्यान दे रहे हैं और आपका ऑक्सीजन सैचुरेशन बढ़ गया है, ठीक से ले पाएंगे, क्यों लेंगे डिसीजन ठीक से पता है, क्योंकि हमारे ब्रेन के सेल्स जो है, मैं डेड नहीं कहूंगी उनको, वो कभी स्लीपिंग अवस्था में चले जाते हैं, कभी जगते हैं, कभी सोते हैं, कभी जगते हैं, तो वो टिश्यूज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा कितना कम हिस्सा है उसे जगा हुआ है, कितना कम हिस्सा है उसको जागृत करना है, और वही जागरण की अवस्था जो होती है दैट इज अ गुड लाइफस्टाइल। यदि मैं खाना, मुझे क्या खाना चाहिए, मैं बाजार से एप्पल खरीद के लाई या केला खरीदा या मैंने कोई भी फ्रूट खरा, तो कई बार देखिए ना, कई लोग ऐसे ही उठा के खा लेंगे, लेकिन कई लोग धो के, फिर कई लोग रगड़ के धोएंगे, कई लोग बोलेंगे और रगड़ के धोना है, कई लोग बोलेंगे कि जब सब्जी आई है इसको मैं एक घंटा, टॉक्सिकेशन इतना होने लगा है, एक घंटा भिगो देता हूँ, उसका जो भी है केमिकल वगैरह निकल जाए, तो ये कौन करेगा? किसी ने तो पहले सोचा होगा, जिसने पहले सोचा इसका मतलब उसका अवेयरनेस अच्छा है। अवेयरनेस इज योरसेल्फ सराउंडिंग। हम घर की सफाई करके बाहर फेंकते हैं, रेलवे स्टेशन में कई बार क्या करती हूँ, जो थूक रहे होते हैं उनको पकड़ के बोलती हूँ भैया नहीं थूको, क्यों कई देर तक आपको भी खड़ा होना है। तो दीज आर बेसिक थिंग्स कि हमें, अब स्पोर्ट्स की बात आती है, देखिए आदि काल में जब भी स्पोर्ट्स शुरू हुआ होगा, आप लोग खुद सोच के देखिए, मैंने भी सोचा इसके ऊपर, हम सोचते भी नहीं है कई बार क्योंकि समय ही नहीं है, थोड़ा सा टाइम, कोई भी चीज जहां बैठे हैं, बैठे भी हैं तो हम कई बार उस चीज में सोचना चाहिए, सोचने से क्या होता है जो समस्या है उसका हल होता है, और अगर समस्या नहीं है कोई चीज अच्छी हो रही है तो और अच्छी होने लगती है। पहले जब खेल शुरू होगा तो एक मनोरंजन और शारीरिक और मानसिक विकास के लिए, मुझे जो समझ में आया क्योंकि ये मैंने महसूस किया है, लेकिन आज आप खुद स्वयं, जो मैंने बात पहले भी कही थी, खुद बताइए, कल ही मैं एक प्रोग्राम का उद्घाटन करने गई थी, राधा समापन कर रही थी त्यागराज स्टेडियम दिल्ली में, वहां पे बच्चा खेल रहे थे और जो माहौल था, जैसे मैडम अभी बात कर रही थी, बैठी ना, जब ये बोल रही थी, आपको पता है मैं यहाँ पे आई, जब ये एंकर कर रही थी मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, सुकून मिल रहा था, उनके एक एक शब्द जो थे मेरे दिल को छू रहे थे, हैं? आप खुद आंख बंद करके भी देखेंगे, देख भी नहीं रहे, आवाज़ भी नहीं हो रही है, आप सोच के देखिए, मैं बात कर रही थी कि सोचने की भी साउंड होती है, आप आंख बंद करके खुद स्वयं सोचिए कि एक तरफ बहुत शांत खूबसूरत वातावरण है, एक तरफ बहुत झगड़ा हो रहा है, आपको अपने आप महसूस होने लगेगा कि उस वाइब्रेशन को महसूस करेंगे, हो नहीं रहा प्रैक्टिकली लेकिन आपने सोच ही लिया। वैसे ही कल मैं जब वहाँ पे त्यागराज स्टेडियम में गई, मैंने वो गेम का नाम था ताइक्वांडो, ठीक है, मुझे बहुत ही ज़्यादा मुझे तकलीफ हुआ, मुझे पता नहीं वाइब्रेशन ठीक नहीं लग रही थी वहां पे। उससे पहले मैं एक बात कहूंगी, मेरे ऊपर फिल्म बन रही थी, एक ईटीवी ने बनाया,
और एक कंपनी और उन्होंने बनाया, तो मुझे कहा कि मैं पुलिस में थी तो पुलिस की तो मुझे उन्होंने शूट कर लिया, और उसके बाद उन्होंने कहा कि मुझे कुछ एक्टिविटीज़ करनी पड़ेगी, फायरिंग और जुड़ो कराटा। मैंने कहा मैं नहीं करूँगी। तो क्यों नहीं करेंगे? मुझे पसंद नहीं है। तो फिर मुझे लिटरली रिक्वेस्ट करने लगे कि फॉर द सेक ऑफ फिल्म। मैंने कहा मैं क्यों करूँ? फिर मुझे बहुत इमोशनल किया गया कि नहीं थोड़ा उसके लिए कीजिए। खैर, जो मैं कहना चाह रही हूँ, कुछ हमारे स्पोर्ट्स ऐसे हैं, खैर सारे ही स्पोर्ट्स तो अब तो हालत वही होगी, लेकिन कुछ ऐसे स्पोर्ट्स हैं मेरे ख्याल से हमें इवेंट्स को, उन इवेंट्स को निकाल देना चाहिए। आप प्लीज़ मुझे भी गाइड कीजिए जो मैं सोच रही हूँ। हमें लड़ने की क्या ज़रूरत है, लड़ाने की क्या ज़रूरत है? कल मैंने बच्चों से खुद पूछा, मुझे जब संबोधन करने की बारी आई तो मैंने कहा कि मैं पहले हर कैटेगरी के बच्चों को बुलाना चाहूँगी। आए बहुत छोटे बच्चे, कोई 5 वर्ष का भी था, कोई 8 वर्ष का भी था, कोई 10 वर्ष का भी था, कोई 16-17 वर्ष का भी था, सारे आए। मैं सबसे पूछने लगी, आपको पता है सबसे पहला मेरा प्रश्न था उनसे कि आप लोग खेल क्यों खेलते हैं? तो सबका कॉमन आंसर था एक, हम अपना नाम कमाने के लिए, किसी एक मुहिम, एक क्या, एक मुहिम को हासिल करने के लिए, अपने देश का नाम कमाने के लिए। दूसरा जो आंसर था, वो क्वेश्चन मेरा था कि जब आप खेलते हैं ये वाला जो गेम, तो जो आपको पंचिंग करता है तो बेटा कैसा लगता है? तो एक बच्चे ने आंसर दिया जो उनके इंस्ट्रक्टर या टीचर सिखाते हैं, रटा रटाया, इट्स पार्ट ऑफ गेम। तो मैंने कहा बेटा ये तो आपके टीचर ने सिखाया है, इट्स पार्ट ऑफ गेम, इस गेम के रूल है बता रहा है। मैं ये जानना चाह रही हूँ कि आप सचमुच बच्चे बताइए कि आपको अंदर से क्या महसूस हुआ, प्रवृत्ति भाव कैसे उत्पन्न होते हैं जब आपको पंच करता है। तो उसने, बच्चे ने बहुत ईमानदारी से जवाब दिया, मुझे क्रोध आता है और बहुत ज्यादा क्रोध आता है और मैं डिफिटेड फील करता हूँ। आप ये सोच सकते हैं कि उस वक्त हमारे बॉडी में कितने केमिकल रिएक्शंस हो रहे होते हैं। हाँ भाई, हाँ जी, हाँ बता, पूछना चाह रहे जी। मैं उस पर आऊंगी, मैं पहले इसको कंप्लीट करना चाहती हूँ, मैं प्लीज, है ना, मैं जरूर आती हूँ उसी पे। तो हम बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि हम करते देखो देख करते हैं, हमें अपना भी माइंड को, आज कई बार बोलते हैं कि हमारे बच्चे इतने इंटेलिजेंट हो गए हैं, आज की जनरेशन बहुत इंटेलिजेंट है। मैं सचमुच, मेरे से सुनना चाहेंगे आप, जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, दे आर नॉट इंटेलिजेंट, दे आर कॉपिंग, वो कॉपी कर रहे हैं, और कॉपी करने में कोई दिक्कत नहीं है, उनके सामने सभी चीजें हैं। सही इंटेलिजेंसी वो है जिसके सामने एक सफेद कागज रख दिया जाए एंड somebody should ask, उनको कोई ड्राइंग नहीं दिखाई गई, कोई आकार नहीं दिखाया गया, और ask to draw something, that is real intelligence। हम बच्चों को बहुत ज्यादा नॉलेज दे करके उनके ब्रेन का विकास, उनकी मन की शांति को भंग कर रहे हैं। इसलिए कुछ चीजें ऐसी हैं, मेरी एक फ्रेंड, उसने कहा कि मेरे घर आई, अपने छोटे बच्चे को नहीं लेके आई, 5-6 साल का बच्चा, क्यों नहीं आया? वो ना जुड़ो कराटे के लिए गया है, इतना छोटा जुड़ो कराटे के लिए क्यों भेजा? उसके पापा बोलते हैं उनका कॉन्फिडेंस की उसके अंदर कमी है। आई सेड कॉन्फिडेंस की कमी जुड़ो कराटे से उसकी पूरी होगी? कल ही की मैं बात बताती हूँ, जिस बच्चे ने ये कहा कि हम मैडम, और फर्दर मैंने पूछा कि क्यों खेल रहे हो, और हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है, हमारी यंग लड़कियां आजकल जो माहौल है या रात को निकल सकती है अगर उसको जुड़ो कराटे आता है। तो मैंने उनको कहा कि बच्चे तुम तो अभी जो क्वेश्चन कर रहे हो, मैं प्लीज बच्चा डिमोलाइज नहीं होना, लेकिन आप बेटा कितने कांप रहे हो,
जब मुझे आंसर कर रहे हो, आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ है? आप कितनी जो देर तक हकला रहे हो, बात ही नहीं कर पा रहे हो। तो कॉन्फिडेंस हमारा नॉलेज से बढ़ता है, कॉन्फिडेंस हमारा प्यार से बढ़ता है, मार से नहीं। अब वो डिफिटेड महसूस कर रहा है तो उसका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ से आएगा? ऐसा नहीं है। कुछ देश हमारे देश में हुए, चाहे किसी ने कल मुझसे क्वेश्चन किया, सॉरी आई मे भी थोड़ा सा वो हो सकती हूँ, एक ने कहा कि ये तो क्या द्वापर युग में भी कुश्ती हुआ करती थी। मैंने कहा अगर उस वक्त होती थी तो हमें उसको सही थोड़ा मान लेना चाहिए। ब्रेन तो हर एक का है ना, ह्यूमन ब्रेन, वो एरर कहीं पे भी किसी वक्त भी हो सकती थी, किसी को भी। हम कोई भी कार्य करते हैं या कोई भी, उसके सारे के सारे, एक किसी ने मुझसे प्रश्न किया कि मैं कंपटीशन की जैसे मैं बोलती हूँ, हमें बच्चों को, अभी मैंने उस बच्चे को यही बताया कि बच्चे को अननेसेसरी कंपटीशन में मत डालना, उसको कभी जिद नहीं करना तुम अच्छे नंबर लेके आओ या तुम्हें फर्स्ट आना है, ऐसे नहीं कहना उसको। उसको कहना तुम्हें अच्छा करना है, अपनी योग्यता पे ध्यान देना है, अपना पढ़ाई करना है, उसको कैसे पढ़ना है, उसकी उसका ज्ञान बढ़ाइए, उसको कोई भी चीज़ में दबाव मत डालिए उस पर। क्योंकि हम जब बच्चे को उस लेवल पे लेके जाते हैं तो अपनी भी एक्सपेक्टेशन और हमारी बहुत सारी चीज़ें उन पर हम लोग थोपते हैं। तो जो मैं एक बताना चाह रही थी कि हमारे बच्चों का जो कॉन्फिडेंस लेवल है, मैं पुनः दोहरा रही हूँ, मैं छोटे से गांव से होते हुए भी मैं जो जो करती चली गई, मैं एक विश्वास और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ में करती थी। वो पता क्यों संभव था? मेरे पिताजी की मैं गले का हार थी, मैं इस दुनिया में आई नहीं थी, मेरी दादी ने मुझे मांगा, मेरी माँ के पेट में जब मैं थी, एक गांव में होली पर्सन जो भिक्षा मांगने आते हैं, और पहले के ज़माने में पैसा नहीं, आटा, उसको चून बोलते, चून, दाल, सूखी दाल, ये सब चीज़ें देते थे उनको। एक वो होता था कमंडल, उसमें दूध छाछ डाल देते थे। मेरी माँ दे रही थी और उसने कहा दूधो नहाओ पूतो फलो। मेरी दादी बगल में खड़ी थी, उसने कहा कि ना भाया, माने छोरो ना चाहिए, माने छोरी चाहिए। आप सोच सकते हो कि इससे कोई रिलेशन नहीं है कि भ्रूण हत्या, और इससे कोई रिलेशन नहीं है। प्लीज मैं इसको इसलिए बता रही हूं कि जब गर्भ में बच्चा होता है, चौथे पांचवें महीने में उसका ब्रेन काम करने लगता है, उसका स्पर्श माँ का या आसपास में क्या हो रहा, क्या माहौल हो रहा है, उस स्पर्श को, उस आवाज को वो सुनता है, उसको महसूस करता है। शायद मैंने उस आवाज को सुना होगा, और जब मैं पैदा भी हुई तो मैं बहुत लाडली थी मेरी दादी के, उसका पल्लू पकड़ के घूमती थी, मैं नहीं छोड़ती थी उनको। मेरे पिताजी का गले का हार थी मैं, हर वक्त मुझे गले में टांगे रखते थे, हिज टू यू नो पैट करते थे मुझे। दैट लव गेव मी कॉन्फिडेंस, एंड दैट कॉन्फिडेंस गाइड मी टू एक्वायर अ नॉलेज। कंपटीशन की जो मैं बात कह रही थी, यू नो कंपटीशन आपके अंदर द्वेष पैदा करता है, आपको फ्रस्ट्रेट करता है, क्योंकि आप कुछ क्षण भर में अपनी एनर्जी को एकत्रित करके उस चीज को हासिल कर लेते हैं, नहीं कर पाएंगे तो आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, और आपका जो साथी आगे चला गया उसके लिए आपके मन में द्वेष आएगा, और इवन उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने से पहले भी द्वेष आ जाएगा। और एक बहुत बड़ा द्वेष कि हम नॉलेज को शेयर नहीं करेंगे। ये छोटी सी बात बताती हूँ, क्लास में कई बार बोलते ना मैं अपने नोट्स नहीं दूंगा, उसके नंबर अच्छे आ जाएंगे। इट्स वेरी सिंपल, आज कंपटीशन का जमाना है, मैं अपनी नॉलेज नहीं बताऊंगी,
वो उसको ले जाएगा. मुझे कई बार बोलते हैं कॉपीराइट, कोई मुझे बोलता है कि आप मैडम जो कॉर्पोरेट्स मुझसे मैं ले जाती हूँ लेक्चर, आपकी कंसेंट है कोई कॉपीराइट? कुछ नहीं, आप आराम से रिकॉर्ड कीजिए, कुछ नहीं, कोई बात नहीं है, जो मेरी किस्मत में होगा उतना ही मुझे मिलेगा. मुझे भगवान ने ईश्वर ने निमित किया है कि मुझे ये सब बात करनी है तो करनी है. इसलिए अब कंपटीशन, किसी ने कहा कि ये डोंट यू थिंक इट इज अ मोरल बूस्ट? यस, पर हम ऐसे मोरल बूस्ट का क्या करें जिसके साइड इफेक्ट हो? आप मुझे बताइए, यदि कुछ ऐसे हमारे, बता दीजिएगा मुझे. बस बता रही हूँ. अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके ओके. एनीवे, तो बस ये बात कह के मैं अपनी बात को करूँगी कि ऐसे मोरल बूस्ट का हम क्या करेंगे जिसकी साइड इफेक्ट हो. बहुत सारे हैं मोरल बूस्ट करने के लिए, अच्छे विचार, एक दूसरे का हेल्प करने से जो खुशी मिलती है. ये मैंने अपने जीवन में, ये सारी बातें जो कर रही हूँ मैंने अपने जीवन में अनुभव की है. मैं पेंटिंग करती हूँ, मेरी 8-9 तरह की पेंटिंग जानती हूँ. मैं जब कॉलेज में पढ़ती थी तो पेंटिंग कर रही थी, तो जब मैं ज्वाइन की, मैं सेकेंड ईयर में ज्वाइन की, फर्स्ट ईयर की जो लड़की थी उसकी पेंटिंग बहुत अच्छी थी, अब पूरा कॉलेज उसको जानता था, बड़ी प्रशंसा होती थी उसकी. लेकिन जब हम आए तो हम भी पेंटिंग करने लगे, तो क्योंकि मेरा सब्जेक्ट, मैं इकोनॉमिक्स ऑनर्स पढ़ी लेकिन पेंटिंग मैंने सब्सिडी रख दिया था और उसका पेंटिंग ऑनर्स था. तो जब मैं बना रही थी एक दिन, तो जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट प्रिंसिपल को बुलाने गई कि कितना सुंदर बना. वो तो चली गई वहाँ पे, उसने आके मुझे कहा कि आई फील लाइक टू क्रॉस योर पेंटिंग. हाँ करो. तो उसने सचमुच उठाया और चारकोल क्रॉस कर दिया एंड आई हग्ड हर. कहती तुम्हें अच्छा खराब नहीं लगा? मैंने कहा तुम्हें खुशी मिली ना, मुझे अच्छा लगा. आपको पता है मेरे रोंगटे अभी भी खड़े हो रहे हैं. उसी वक्त उसने क्या किया, टीचर आए उससे पहले आ जाए इसको ठीक करते हैं, क्योंकि इट वॉज ऑयल पेंटिंग. और फिर से हम दोनों ने मिलकर उसको उभार रहे हैं उसके जो टैक्सेस थे. यही नहीं, बहुत सारी और भी बहुत सारे मेरे ऐसे अनुभव हैं जिंदगी के कि जब हम कंपटीशन करते हैं तो हम एनर्जी को कहीं ना कहीं एक पल भर के लिए तो हम इकट्ठा करते हैं लेकिन फ्रस्ट्रेशन आ जाता है. और जब हम कंपटीशन न करके हम एक रिदम के साथ काम करते हैं, अपनी योग्यता को, अपने ज्ञान को बढ़ा के करते हैं, तो हमारी एनर्जी हमेशा के लिए बरकरार रह जाती है. और मैं अंत में एक बात कहूंगी, सौम्यता इज द राइट डायरेक्शन टू रीबिल्ड अ सोसाइटी. उसके निर्माण के परिवार हो चाहे राष्ट्र हो, हम एक दूसरे को गाली दे करके राष्ट्र का निर्माण नहीं कर सकते. अपना अपना कर्तव्य करके ही हम राष्ट्र का और परिवार का और स्वयं का निर्माण कर सकते हैं. इन्हीं शब्दों के साथ जय.